الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، پروگرام کشمیر میگزین کے ساتھ میں ہوں آپ کی میزبان شائستہ صفی. ناظرین، 90 کی دہائی میں ہم ایک جملہ بہت سنتے تھے، کشمیر جل رہا ہے. حقیقت یہ ہے کہ آج 2018 میں بھی کشمیر جل رہا ہے. ہر مہینے کا آغاز کسی نہ کسی شہادتوں کے ساتھ، اپریل کے مہینے کا آغاز 20 سے زائد شہادتوں کے ساتھ ہوا. مکانوں کو جلایا گیا، عمارتوں کو نظر آتش کیا گیا، حتیٰ کہ نماز جنازہ میں شریک لوگوں کو تک نہ بخشا گیا. یہ ہے مقبوضہ کشمیر کی صورتحال. ناظرین، آج کے پروگرام میں ہم اسی صورتحال پر بات کریں گے، اور بات کریں گے کہ ان 20 شہادتوں کے بعد مسئلہ کشمیر کدھر تک پہنچا، اور مسئلہ کشمیر کو ہم کہاں تک لے کر جا رہے ہیں. آج کے پروگرام میں ہم موجودہ صورتحال پر بھی بات کریں گے، اور بات کریں گے اس رپورٹ کی جو کولیشن آف سول سوسائٹی جموں کشمیر نے ریلیز کی ہے، کہ جس کے اندر مقبوضہ کشمیر کے بچوں کی صورتحال بتائی گئی ہے کہ اس کنفلکٹ نے ان کو کتنا متاثر کیا ہے. ان تمام موضوعات پر بات کریں گے. سب سے پہلے مہمانوں کے ساتھ آپ کا تعارف کراتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں مہر النساء صاحبہ. آپ ایکس ڈپٹی سپیکر ہیں آزاد جموں کشمیر اسمبلی کی، اور آپ سیکرٹری جنرل ہیں آل جموں مسلم کانفرنس کی. آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں. ہماری دوسری مہمان جو ہمارے ساتھ موجود ہیں وہ ہیں عطیہ انور زون صاحبہ. آپ پروفیسر ہیں وفاقی اردو یونیورسٹی کی، اور آپ کشمیر انسٹیٹیوٹ آف انٹرنیشنل ریلیشنز کی وومن ونگ کی ڈائریکٹر بھی ہیں. آپ کو بہت خوش آمدید کہتے ہیں اپنے پروگرام میں. میں نساء صاحبہ آپ سے پوچھنا چاہوں گی کہ 20 لوگوں کو شہید کیا جاتا ہے، نوجوان اس میں زیادہ ہیں، بھارت ان کو ٹیررسٹ کہتا ہے، ہم ان کو فریڈم فائٹرز کہتے ہیں. یہ جو نیریٹوز کی جنگ ہے کہ ہم کس طرح اپنا نیریٹو دنیا کے سامنے لائیں کہ یہ ہمارے فریڈم فائٹرز ہیں، یہ وہاں کے مقامی نوجوان ہیں، یہ وہاں کا بچہ ہے جس نے پوری زندگی غلامی میں گزاری، اور آج وہی نوجوان اٹھا ہے اور بھارت کے خلاف اپنا قلم بھی اٹھا رہا ہے اور پتھر بھی اٹھا رہا ہے. کس طرح ہم ان نیریٹوز کو چینج کر سکتے ہیں؟ شکریہ شائستہ. یہ آج جو جس واقعے پہ آپ نے یہ بات کی ہے، یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ پچھلے 70 دہائیوں سے دیکھ رہی ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر جس طرح ہندوستان کی طرف سے ریاست دہشت گردی ہو رہی ہے، اس کی مثال دنیا میں کہیں بھی نہیں ملتی. لیکن میں دیکھ رہی ہوں کہ زمن کی انتہا ہو گئی ہے، اور کب تک ہندوستان کشمیریوں پہ، بے گناہ لوگوں پہ ظلم کرتا رہے گا اور دنیا خاموش بیٹھی رہے گی؟ لیکن حقیقت یہ ہے کہ ہم سمجھتے ہیں، اور میرا بھی یہ خیال ہے کہ ہندوستان جو ہے وہ اب تھک چکا ہے، اور اس تھکن کے باوجود وہ اپنے مختلف حرفے جو ہے وہ استعمال کر رہا ہے. کبھی ہمارے نوجوانوں کو شہید کر رہا ہے، کریک ڈاؤن کر کے ہماری خواتین کے ساتھ زیادتی کی جا رہی ہے، بچوں کو تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، وہاں بے گناہ لوگوں کو ظلم و ستم ان پہ ڈائے جاتے ہیں. لیکن وہ اس کو یہ حقیقت اب جان لینی چاہیے کہ کشمیری جو ہیں وہ تھکے نہیں ہیں، اور کشمیری انشاءاللہ اپنے جو منزل مقصود ہے اس تک پہنچ کے ہی دم لیں گے. تو یہ جو آپ نے واقعہ دیکھا، یہ تمام کشمیری جو جہاں پہ بھی ہیں وہ احتجاج کر رہے ہیں، مختلف ریلیوں کی شکل میں، سیمیناروں کی شکل میں، اور دنیا کو بتا رہے ہیں کہ کشمیری اپنے حق کے لیے، حق خود ارادیت کے لیے لڑ رہے ہیں، اور ہندوستان جو ہے وہ ان پہ ظلم و ستم ڈھا رہا ہے. اتیا، آپ سے جاننا چاہوں گی، آپ پروفیسر ہیں، آپ کا تعلق، آپ کا ریلیشن جو ہے بچوں کے ساتھ بھی ہے. آپ ابھی جس رپورٹ کی بھی بات کر رہے ہیں، وہ جو کولیشن آف سول سوسائٹی نے رپورٹ دی ہے، مقبوضہ کشمیر کا بچہ جس نے کہ اپنی عمر دیکھی ہے، جو پیدا ہی غلامی میں ہوا ہے، جس نے پیدا ہی ظلم دیکھا ہے، ماں باپ کے اوپر تشدد دیکھا ہے، کیا ایز اے ٹیچر، ایز اے ہیومن بینگ، اور ایز اے خاتون آپ دیکھتی ہیں کہ کس طرح ان بچوں کے اوپر اثر انداز ہوتا ہے یہ کنفلکٹ؟ تھینک یو شائستہ. اور آئی تھنک آپ نے بڑا ریلیونٹ کوشچن کیا ہے، کیونکہ جس ایج گروپ کے ساتھ میں ایز اے ٹیچر ڈیل کرتی ہوں وہ تقریباً جو ہے وہ 18 سے 22 سال کے دوران کے درمیان کا ایج گروپ ہے. اور میرے خیال میں جیسے آپ نے بات کی کہ 90s سے جہاں سے یہ فریڈم اسٹرگل ایک بڑی عام اسٹرگل جو ہے وہ اسٹارٹ ہے، تو جو اب تک 28 سال گزر چکے ہیں، اور یہ جو نوجوان ہیں جو شوپیاں میں شہید ہوئے، ان کا ایج گروپ جو ہے وہ 25 سے 30 کے درمیان ہے. تو آپ دیکھیں کہ یہ نوجوان جو ہے وہ اس ٹائم فریم کے اندر پلا بڑا ہے. اس نے اپنی ٹین ایج اس ٹائم میں گزاری ہے جو کہ اس نے پیس دیکھا ہی نہیں ہے، اور اپنے ارد گرد اس نے اپریشن دیکھا ہے، اس نے وائلنس دیکھی ہے. وہ بچے جو مقبوضہ کشمیر وہ ریجن ہے کہ جو دنیا کا سب سے زیادہ ملٹرائز زون ہے،
7 लाख जो हैं वो ऑक्यूपेशनल फोर्सेस हैं वहां पे. तो जिन बच्चों ने अब जिनके लिए ये रियलिटी है एक आर्म्ड जो है वो आर्मी उसको देखना अपने आसपास, तो उनके लिए तो ये एक रियलिटी है. इसको देख के वो बड़े हुए हैं, गन फायर को देख के, क्रैकडाउन्स को देख के और इस तरह की चीजों को. तो वो बच्चे जो हैं उनकी आप देखें मेंटल हेल्थ या उनके अंदर जो वो एक ऑपरेशन की वजह से जो एक नफरत उनके अंदर आ जाती है, तो वो सारी चीजों को लेके जो है वो बच्चे की एक साइकोलॉजी इस तरह से डिवेलप हो जाती है. तो ये जो यहां तक बच्चे पहुंचे हैं नौजवान कि जिन्होंने रिजिस्ट किया, ठीक है, तो दैट मीन्स कि उनको पॉजिटिवली इंगेज नहीं किया गया. जो एक उनका हक था कि पॉलिटिकल इंगेजमेंट होनी चाहिए थी नौजवान की, उसको आप किसी प्रोसेस में लेकर आए, बिल्कुल फेथ डिवेलप हो कि कोई प्रोसेस ऐसा है जो रिलायबल है, जो इंडिपेंडेंट है और जो ट्रस्टवर्दी है, तो उसका हिस्सा आप उसको बनाए, तो वो कभी भी मजबूर नहीं होगा कि वो आर्म्स की स्ट्रगल की तरफ जाए. लेकिन ऐसे क्या फैक्टर्स हैं जिसकी वजह से कश्मीरी नौजवान जो है उसको, और ये सिर्फ वो 90s के जमाने गए कि जब वो लोग हथियार उठाते थे कि जो इतने पढ़े लिखे नहीं होते थे. अब तो आपके पास MBAs और बड़े रिकग्नाइज्ड इंस्टीट्यूशन से पढ़े हुए जो नौजवान है वो, तो इसका मतलब है कि उसकी जो बर्दाश्त और टॉलरेंस का लेवल है वो खत्म हो चुका है. बिल्कुल ऐसा ही. और अब जो है मेरे ख्याल में इससे बड़ा कोई इंडिकेशन नहीं हो सकती इंडिया के लिए कि वो सीरियसली इस बात की तरफ देखे और जो है एक मीनिंगफुल डायलॉग और पॉलिटिकल इंगेजमेंट जो है वो नौजवानों के साथ शुरू करे, वरना इस सिलसिले का कोई जो एंड नहीं है. बिल्कुल ऐसे ही. मैं इंसा साहब आपसे जानना चाहूंगी, आपका ताल्लुक खुद भी मकबूजा कश्मीर से है, आपके तमाम जो रिश्तेदार हैं वो मकबूजा कश्मीर में. जैसे अभी अतिया ने कहा कि अगर फॉर इंस्टेंस यूथ को इन्वॉल्व नहीं किया जाता, हम कुछ देखते हैं कि कोई वाकया पेश आ जाता है तो फौरन इंटरनेट बंद कर दिया जाता है. जो लोगों की आवाज, जो वो अपना एक्सप्रेशन शो करना चाहते हैं, उनको वो तक नहीं करने दिया जाता. तो क्या इस ऐसी सूरत हाल में क्या करें नौजवान, कश्मीर का नौजवान खासतौर पर, आप क्या कहती हैं, आपकी क्या व्यूज हैं? ये तो बात है कि कश्मीर के आजादी की आवाज को दबाने के लिए ये सारे काम जो इंडिया कर रहा है. बिल्कुल. लेकिन आप देखिए पिछले 26 साल से 27 साल से ये जो तहरीक दोबारा एक जिंदा हुई, एक चल पड़ी है, उसको रोकने के लिए अब जब हमारा एक नौजवान जो था वो उस वक्त 1 साल का था या 4 साल का था, इस वक्त वो 30 साल का है. बिल्कुल. लेकिन उसने देख लिया कि उसके सामने उसने अपने भाई को शहीद होते देखा, उसने अपनी बहन की इज्जत को लुटते हुए देखा, उसने अपने बुजुर्ग को शहीद होते देखा. लेकिन अब हमारे नौजवान जो हैं उनका जो सब्र का जो पैमाना है वो लबरेज हो चुका है, और वो इस माहौल में ही पल बड़े हैं. वो देख रहे हैं कि हमारे साथ क्या हो रहा है, हमारे घरों में क्या हो रहा है, हम पे क्यों सा तशद्दुद हो रहा है. तो उसके बावजूद जाहिर है वो मजबूर हो जा रहे हैं कि हम इसके सिवा, गन के सिवा अगर उठाएं या अपनी आवाज को उठाएं, इसके बगैर हमारे पास और कोई चारा नहीं. जबकि उनके पास कुछ भी नहीं है, उनके पास सिर्फ पत्थर. वो तो हिन्दुस्तान के फौजियों के साथ जो 7 लाख फौजियों के साय में इस वक्त पल रहे हैं, उनके पास तो कुछ भी नहीं है. उनके पास तो पत्थर के सिवा कुछ भी नहीं है, उनके पास तो इतना हथियार है हिंदुस्तान के साथ, वो उनको दबाने की कोशिश कर रहा है. तो मैं चाहती हूँ कि इस पे दुनिया को देखना चाहिए, दुनिया को समझना चाहिए कि कश्मीरी जो है वो उनके अपने हक के लिए, तो तमाम चीजों को बलाकार होकर उनको उनके मसले की तरफ जाके उसको हल करने के लिए अपना किरदार को अदा करना चाहिए. बिल्कुल. अतिया, मैं आपसे जानना चाहूंगी कि आप क्योंकि कश्मीर इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस के साथ भी वाबस्ता है, आप बहुत वर्कशॉप्स कराती हैं. अभी जैसे आपने बात की कि मकबूजा कश्मीर की जो यूथ है उसको पोलिटिकल स्पेस नहीं दी गई, उसको वो लिखना चाहता है तो उसका कलम बंद कर दिया जाता है. कुरम परवेज की अगर हम बात करें तो वो किताब लिखते हैं तो उनके ऊपर बैन लग जाता है, वो सफर नहीं कर सकते हैं. अगर कोई नेट के ऊपर कुछ लिखना चाहता है तो उसका इंटरनेट बंद कर दिया जाता है, उसका फेसबुक आईडी बंद कर दिया जाता है. तो इस तरह जो नौजवानों के ऊपर उनको सप्रेस किया जा रहा है, उनकी आवाज तक उठने नहीं दी जा रही है, तो इसमें नौजवान क्या करे, कश्मीर का नौजवान किस तरह अपने एक तो हौसले भी बुलंद रखे, अपनी आवाज भी दुनिया तक पहुंचाए. कश्मीरी नौजवानों को आप बहसत टीचर भी, आप क्या मैसेज देंगे? शायस्ता देखिए, आजकल जो है ना वो मीडिया का जमाना है, और आजकल आप एक ग्लोबल विलेज दुनिया बन चुकी है, आप पूरी इंटरनेशनल कम्युनिटी के साथ कनेक्टेड हैं मीडिया के थ्रू. तो वो एक बेस्ट मीडियम है कि जिसके थ्रू आप अपनी आवाज पहुंचा सकते हैं अपने कलम के जरिए. लेकिन जैसे आपने कहा कि वहां पे इंटरनेट को बंद कर दिया जाता है, तो वो तो उन दिनों में है कि जिन दिनों में कर्फ्यूज हैं, या जैसे अभी रिसेंट शोपियां का इंसिडेंट हुआ और उसकी वजह से भी काफी इंटरनेट बंद हो जाता है, ब्रेक डाउन कर दिया उसके लिए.
لیکن جیسے ہمارے آزاد کشمیر کے نوجوان ہیں جو یہاں پہ, اور میں نے دیکھا ہے پچھلے اس عرصے میں ہم لوگ کافی نوجوانوں کو ہم نے انگیج کیا اور ہم نے ان کو ڈفرینٹ طرح کی ٹریننگ ورک شاپس میں بھی, اور ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک جو وہاں کے ریفیوجی جو نوجوان یہاں پہ آئے ان کے ساتھ ہم نے ریزسٹنس تھرو آرٹ جو ہے ایک ان کے ساتھ ہم نے ایک انگیجمنٹ کی ہے, اور وہ پیسفل مینز آف ریزسٹنس جو ہے وہ آپ ریزسٹنس ان کا حق ہے, وہ اپریشن میں رہ رہے ہیں, ریزسٹ کرنا ان کا حق ہے, لیکن میں ایٹ دا سیم ٹائم یہ بھی نہیں چاہوں گی کہ ہمارے نوجوان جو ہیں وہ اس طرح مرتے جائیں, کیونکہ کشمیری نوجوان بھی اتنا ہی قیمتی ہے, کشمیری جان بھی اتنی ہی قیمتی ہے جتنی کوئی اور جان قیمتی ہے, اور اتنی قیمتی جانوں کا ضیاع جو ہے وہ اس آزادی کی تحریک کو زندہ رکھنے کے لیے آج تک کشمیری نوجوان اپنی قربانی دیتا آیا ہے, ہزاروں نہیں لاکھوں نوجوان شہید ہوئے ہیں, لیکن میرے خیال میں بوڑھے ماں باپ کے کاندھوں پہ یہ ایک بہت بڑا بوجھ ہے, اور یہ بہت بڑی ٹریجڈی ہے کہ اپنے نوجوان بیٹے کو جو ہے وہ قبر میں اتارنا, تو یہ کسی بھی صورت جو ہے یہ نقصان کے ہم مزید جو ہے وہ افورڈ نہیں کر سکتے, تو اس کا دوسرا طریقہ یہی ہے کہ یہ نوجوان اپنے قلم کے ذریعے اپنی آواز ضرور اٹھائے, ریزسٹنس کو کسی بھی صورت ہم دبا نہیں سکتے, لیکن یہ صرف کشمیری نوجوان کی طرف سے نہیں ہے, یہ ایک ٹو وے پروسیس ہے, انڈین گورنمنٹ کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا, اتھارٹیز کو یہ انڈرسٹینڈ کرنا پڑے گا کہ آپ جتنی بھی فورس بڑھا لیں, ابھی تک یہ فورس ٹیکنیکس جو ہیں یہ فیل ہوتی آئی ہیں, لگاتار فیل ہوتی آئی ہیں, اور تین ڈیکیڈز ہو چکے ہیں کہ جتنی زیادہ انہوں نے آپریشن کو فورس کو بڑھایا ہے وہ فیلئر کی طرف گئی ہے, تو میرے خیال میں یہ 30 سال ایک تجربے کے لیے ایک ایکسپیریمنٹ کے لیے بہت زیادہ ٹائم ہے یہ سمجھنے کے لیے کہ یہ کمپلیٹلی فیل ہو رہا ہے, اب آپ کو کوئی پولیٹیکل انگیجمنٹ کی ضرورت ہے, اگر آپ کشمیری یوتھ کو اسی طرح آئسولیٹ کرتے رہے تو حالات اس سے زیادہ خراب ہو جائیں گے. ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہے پروفیسر نذیر احمد شاول صاحب, آپ برطانیہ سے ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود ہیں, بہت خوش آمدید, السلام علیکم نذیر احمد شاول صاحب. وعلیکم السلام و رحمۃ اللہ. ہم آپ سے جاننا چاہیں گے آج کے پروگرام میں ہم بات کر رہے ہیں جو شوپیاں میں 20 سے زائد نوجوانوں کو شہید کیا گیا, اس کے بعد جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے, آپ برطانیہ میں مقیم ہیں, مقبوضہ کشمیر سے آپ کا خود بھی تعلق ہے, کس طرح آپ دیکھ رہے ہیں کہ جو مسلسل نوجوانوں کو شہید کیا جا رہا ہے, کیا کرنا چاہ رہا ہے بھارت اور ہماری طرف سے کیا ریئیکشن ہونا چاہیے؟ شکریہ. دراصل آج جب آپ مجھ سے بات کر رہی ہیں, پوری ریاست میں اور ریاست کے باہر جتنے بھی لوگ رہ رہے ہیں ان کے دل مجروح ہیں اس خون آشامی پر, اور ہم یہ سمجھتے ہیں اور ہماری لیڈرشپ بھی یہ سمجھتی ہے کہ بھارت نے کشمیر کے نہتے عوام سے ایک کھلی جنگ کا اعلان کر دیا ہے, اور میں یہاں کہتا چلوں کہ ہندوستان کی آرمی کے فورس مین نے یہ بات کہی ہے کہ پچھلے 15 سالوں میں اتنا بڑا ملٹری آپریشن کشمیر میں نہیں ہوا, اور یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بھارت نے کشمیر کی تحریک آزادی کو کچلنے کے لیے وہ تمام حربے استعمال کیے ہیں اور وہ کر رہا ہے, جو لینے جو کہ خون آشرمی کو مزید تقویت دے رہے ہیں, اور اس سے جوانوں کی ایک ایسی نسل پیدا ہوئی ہے جو اس بھارت کی اس پالیسی کو ریزسٹ کر رہی ہے, اور یہ کوئی صرف جوانوں کی تحریک نہیں, اس تحریک میں سبھی کشمیر کے عوام شامل ہیں, اور یہ حق پر مبنی ایک تحریک ہے جس تحریک کو منطقی انجام تک پہنچانے کے لیے سبھی لوگ پرعزم ہیں. بالکل تکلیف اور اس ظلم کے باوجود, اور میں یہ سمجھتا ہوں کہ ڈائسپورا میں بھی, کشمیری ڈائسپورا جہاں پر بھی جو لوگ رہ رہے ہیں وہ اس جدوجہد میں, اس اسٹرگل میں, اور یہ حق خود ارادیت کی اس تحریک میں اپنے بھائیوں کے ساتھ بالکل شانہ بشانہ کھڑے ہیں اور آواز بلند کر رہے ہیں. بالکل آپ سے جاننا چاہیں گے کہ ابھی 12 اپریل کو مودی کی آمد ہے برطانیہ میں,
तो मुख्तलिफ जो है वो प्रोटेस्ट वगैरह बरतानिया के अंदर कश्मीरी जो डायस्पोरा है वो अरेंज करा रही है, आप इस हवाले से बताएंगे हमें कि क्या हम एक्सपेक्ट करें कि किस किस्म का प्रोटेस्ट वहां पर बरतानिया में होगा जब मोदी की आमद होगी, और खासतौर पर अब जबकि मकबूजा कश्मीर उस वक्त जल रहा है और 20 शहादतों के बाद, तो हम क्या एक्सपेक्ट करें अपने डायस्पोरा से? देखिए, एक चीज में अर्ज करता चलूं कि वो ये है कि कश्मीरी जो यहाँ पर रह रहे हैं डायस्पोरा में जो मौजूद है, उन्होंने ये अर्ज किया है कि वो कॉमनवेल्थ की समिट के मौके पर मुजाहरे भी करें और मुजाहरों के अलावा दूसरे प्रोग्राम भी तरतीब दिए गए हैं, और 18 तारीख को ये जो मुजाहरा होगा और उससे पहले भी मुजाहरों का आगाज 15 तारीख से हो जाएगा, और इस हवाले से लोग पुरअज़म है और मुख्तलिफ शहरों में इसकी तैयारियां भरपूर तरीके से हो रही हैं, क्योंकि ये यूके वाइड जो मतलब ये जो मुजाहरा है उसमें तमाम शहरों से लोग यहां पे आएंगे, और हम बुनियादी तौर पर पुरअमन तरीके से ये पैगाम देना चाहते हैं कॉमनवेल्थ में शामिल ममालिक को भी, तो उन पर ये जिम्मेवारी आयद होती है कि दो कॉमनवेल्थ मुल्कों के दरमियान और जम्मू कश्मीर की रियासत जो कि एक मुतनाज़ा इलाका है और इस मुतनाज़ा इलाका को अक़वामे मुत्तहिदा ने भी तस्लीम किया है, इसको एड्रेस करने में उन्हें पेश जिन्हें उनकी बहुत जरूरत है, और ये जो प्रोसेस डायलॉग का प्रोसेस जो रुका हुआ है हिंदुस्तान और पाकिस्तान के दरमियान और जिसमें कश्मीरी क़यादत की शमूलियत के बगैर कोई पेशरफ्त नहीं हो सकती है, इसको मुमकिन बनाया जा सके, और ये जो पॉलिसी ऑफ टेरर है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की, जिसको कि हम ये कहते हैं एनकाउंटर स्ट्रेटजी जो है लोगों को दबाने की, इससे कयाम अमन में कोई मदद नहीं मिलेगा, और मिलिट्री सॉल्यूशन जो कश्मीर का है वो किसी सूरत में भी मुमकिन नहीं है, और इसलिए बेहतर यही है कि बातचीत और पीस प्रोसेस के जरिए और आवाम के हक को वागुजार करके ही इस मसले को हल किया जाए, और यही मकसद है, इस मकसद के लिए ये जो ये मुजाहरे और ये जो बड़ी काविश यहाँ पे डायस्पोरा कर रहा है। जी अच्छा अतिया, आपसे जानना चाहूंगी मैं कि हम जैसे बात कर रहे हैं मकबूजा कश्मीर की अभी सूरत हाल की, अभी हमने देखा कि वजीर आजम आजाद कश्मीर भी वजीर आजम पाकिस्तान भी इस वक्त जो मौजूद हैं आजाद कश्मीर में, और वो एक पैगाम दे रहे हैं पूरी दुनिया को भी और खासतौर पर भारत को कि पाकिस्तान इस वक्त साथ है, आजाद कश्मीर इस वक्त साथ है मकबूजा कश्मीर के। हम यूथ, हम आप टीचर्स और बहुत सारे जो ऐसे लोग जिस चीज को इस चीज से उनका दिल दुखता है कि मकबूजा कश्मीर में जो हो रहा है वो अपनी सॉलिडारिटी किस तरह शो करें, और जो हुकूमत आजाद कश्मीर और पाकिस्तान के इकदाम हैं उसके ऊपर भी आपकी राय जानना चाहेंगे। बिल्कुल शायस्ता, इससे पहले मैंने नजीर शाह साहब ने एक बहुत अच्छी बात की कि उसको मैं जरा दोहराना चाहूंगी और उस पर बात करना चाहूंगी कि मिलिट्री सॉल्यूशन जो है कोई ऑप्शन नहीं है, ये हमें एक बहुत अहम बात उन्होंने की है, और पीस इज दी ओनली सॉल्यूशन, और पीस प्रोसेस जो है वो दो मुल्कों के दरमियान और सबसे पहले अमन को कायम करना ताकि जो कश्मीरी शहरी है निहत्ते कश्मीरी हैं उनको तहफ्फुज़ फ्राहम करना, और उसके बाद इस जो उनका हक खुदरादियत है उसकी तरफ जो है वो एक अमन का प्रोसेस शुरू करना, मेरे ख्याल में वो बेस्ट ऑप्शन है इस वक्त जो तमाम पार्टीज के हक में जाती है। जो आपने बात की कि आजाद कश्मीर के वजीर आजम और पाकिस्तान के वजीर आजम, बिल्कुल अब तक उन्होंने अपने बहुत अच्छे तरीके से जो है इसको कंडेम भी किया है ये जो वाकयात हुए हैं रिसेंटली, और मेरे ख्याल में हमें बहुत स्ट्रांगली हमारे वज़ीरे आज़म को बहुत स्ट्रांगली और बिल्कुल क्लियर वर्ड्स में ये मैसेज सेंड करने की जरूरत है इंटरनेशनल कम्युनिटी तक भी कि इस किस्म के जो वाकयात हैं उनको किसी भी तरह से हम जो है वो बर्दाश्त नहीं करेंगे, और उनको जो है वो इंटरनेशनल कम्युनिटी का इस किस्म के वाकयात के ऊपर रिएक्शन जो है वो बनता है। अब आप देखेंगे रिसेंटली बड़ा डिबेट हो रहा है इंडियन मीडिया के ऊपर शाहिद आफरीदी के एक ट्वीट के ऊपर जो उन्होंने किया है, और उसके ऊपर किस किस्म का रिएक्शन आ रहा है, और उनके जो क्रिकेटर्स हैं जो प्लेयर्स हैं जो कि दुनिया जिनको बड़ा पसंद करती है, तो आप उनकी तरफ से देखें किस किस्म के बायस
ट्वीट्स और पोस्ट जो है वो आपको देखने को मिल रही है, किस किस्म का रिएक्शन मिल रहा है कि इवन जो प्लेयर होता है, जो स्पोर्ट्समैन होता है, वो तो उसकी कोई ज्योग्राफिकल बाउंड्रीज नहीं होती, वो तो एक हीरो होता है जिसको सब सेलिब्रेट करते हैं, उसको तो हक सच की बात करनी चाहिए। कौन सी ऐसी रिकग्नाइज सेलिब्रिटी होगी जो दुनिया के किसी भी कोने में ह्यूमन राइट्स वायोलेशन को सपोर्ट करेगी, वॉर क्राइम्स को सपोर्ट करेगी और एक आम इंसान के जीने के हक को सपोर्ट जो है वो नहीं करेगी? तो मेरे ख्याल में ये बड़ी एक तश्वीशनाक बात है कि इवन जो है वो भारत जो एक बहुत बड़ी डेमोक्रेसी कहलाता है और वहां पे बैठे लोग जो है जिनका इतना एक्सपोजर है, जो वर्ल्ड एक्नॉलेज्ड और फेम वाले लोग हैं, वो भी इतना जो है वो तंग नजरी का मुजाहरा कर रहे हैं कश्मीरियों की तरफ, तो इससे आप अंदाजा लगा सकते हैं कि भारत में जो है वो किस किस्म का रवैया है कश्मीरियों के बारे में। अपने मेहनत से साहब आपको इन्वॉल्व करना चाहेंगे कि अभी जिस तरह अतिया ने भी जिक्र किया कि एक ट्वीट शाहिद आफरीदी करता है कश्मीर के हक में और पूरा जो भारतीय मीडिया है वो पागल हो जाता है। आपने ये भी देखा कि जब कश्मीर के अंदर ह्यूमन शील्ड बनाई गई और कश्मीर के अंदर जब जुल्म की इंतहा थी, तब वहां के भारत के बहुत सारे सेलिब्रिटीज ने इसको चैरिश किया, उसको सेलिब्रेट किया। इवन कि जो ह्यूमन शील्ड का वाकया हुआ था उसके अंदर उन आर्मी पर्सनल्स को अवार्ड तक दिए गए। तो हम जब मुग्धा कश्मीर की बात करते हैं तब हमारी तरफ से जो एक, जैसे आज हमने देखा कि आफरीदी की तरफ से एक ट्वीट और पूरा कोहराम मच गया, तो कैसे आप देखते हैं कि हम अपने यहाँ पे पाकिस्तानी सेलिब्रिटीज को हम इंगेज करें, उनको कहें कि आपका एक बयान देना जो है वो भारतीय मीडिया के ऊपर इतना भारी गुजरता है, लेकिन मकबूजा कश्मीर के लोग उससे बहुत खुश होते हैं, आप उनको क्या कहें? पहले बात यह है कि आज जिस तरह आतिया जी ने बात की आपने कि वजीर आजम साहब जो है इस वक्त मुजफ्फराबाद में, हमारा बेस कैंप जो है आजाद कश्मीर का, वहां पे अपने खिताब फरमा रहे हैं, तो ये एक बड़ी हौसला अफजा बात होती है और कश्मीरियों के लिए एक पैगाम होता है कि कश्मीरियों आप जो है आप तन्हा नहीं है, पूरी कौम आपके साथ है। तो अब वक्त आ चुका है कि हमें अपनी तमाम जो सियासी जमातें हैं, तमाम इख्तलाफात को साइड पे रख के हमें कश्मीर काज के लिए कश्मीर की आवाज बन के एक होना पड़ेगा। तो जो अफरीदी साहब की ट्वीट की बात की है, तो एक छोटी सी बात उनपे उस पे सारा मीडिया उसके पीछे पड़ गया, लेकिन जब यहाँ से जो कश्मीर के अंदर जो कुछ हो रहा है तो वो शायद हिंदुस्तान उस पे पर्दा डालने की कोशिश कर रहा है। जब हकीकत की कोई बात कहे और सच्ची जो बात कहे तो उस पे सारी मीडिया उस पे इन्वॉल्व हो जाती है और उस पे मुख्तलिफ हरबे इस्तेमाल करना शुरू कर जाती है। लेकिन इस वक्त वक्त आ चुका है कि हमें अमली तौर पर कुछ करने की जरूरत है ताकि दुनिया पे हम ये अपना पाकिस्तान की तरफ से, पाकिस्तान के आवाम की तरफ से और सियासी जमातें जो उनकी तरफ से एक पैगाम देना है कि हम कश्मीर काज के लिए एकजा हैं और कश्मीरी जो हैं वो अपने हक के लिए, अपनी आजादी के लिए जदोजहद कर रहे हैं, वो तन्हा नहीं है, सारी कौम उनके साथ है। मुझे कश्मीर में जो सूरत हाल पैदा हुई, 20 से ज्यादा कश्मीरियों को शहीद किया गया और उसके बाद जो सूरत हाल पैदा हुई है मकबूजा कश्मीर में, हम उसके ऊपर बात कर रहे हैं। हम जानना चाहेंगे कि किस तरह डायस्पोरा में जो मौजूद कश्मीरी हैं सूरत हाल को देखते हैं और क्या समझते हैं कि क्या इकदाम उठाने जाने चाहिए। इस वक्त वाकई एक बड़ी तकलीफ देह सूरत हाल है और 20 से ज्यादा लोग अभी तक शहीद किए जा चुके हैं और हमारे दिल लोहो लुहान है, हमारी सोच भी इस वक्त इस तकलीफ में जरूर है, मगर हमारा अज़्म बुलंद है और कश्मीर में रहने वाले लोग भी अपने मसलक पर और अपने मौकफ पर डटे हुए हैं और इस तकलीफ में सूरत हाल में भी वो बाबा जी बुलंद ये बात कह रहे हैं कि उन्हें उनका हक खुद इरादी पर गुजार किया जाए और यहाँ पर डायस्पोरा के अंदर भी उस आवाज की हिमायत में लोग बराबर अपना हिस्सा अदा कर रहे हैं। और आपको ये मालूम होगा कि यहाँ एक कॉमनवेल्थ समिट हो रही है जिसमें 52 ममालिक से ज्यादा मुल्कों से सरबराहान आएंगे और उस मौके पर हिंदुस्तान का वजीर आजम भी यहाँ आ रहा है, तो यहाँ तैयारियां लोग कर रहे हैं कि वो पुरअमन तरीके से अपना एहतजाज बंद करें मुख्तलिफ तरीकों से और इनके समिट दौरान मुख्तलिफ मुजाहरे भी होंगे, मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेज भी होंगी ताकि इस चीज को वाजह किया जाए कि ताकत की बुनियाद पर मसाइल हल नहीं होते, हर कॉन्फ्लिक्ट को रिजॉल्व करने के लिए एक प्रोसेस की जरूरत होती है
एक नेगोशिएटिंग प्रोसेस की जरूरत होती है और कश्मीर जैसे कॉन्फ्लिक्ट जिसमें अक्वामी मुत्तहिदा की करारदादें मौजूद हैं, अक्वामी मुत्तहिदा का एक किरदार मौजूद है, मगर वो किरदार अभी तक भरपूर तरीके से सामने नहीं आ रहा है। इसके जरूरी है कि कॉमनवेल्थ पाकिस्तान और हिंदुस्तान भी कॉमनवेल्थ ममालिक ही हैं और कॉमनवेल्थ को चाहिए कि कॉमनवेल्थ के सरबराहान को चाहिए कि वो इस मामले में अपना असर भी इस्तेमाल करें और अपनी जो मीडिएशन है उस मीडिएशन प्रोसेस को भी वो इस्तेमाल करें और इन ममालिक को कश्मीरी क़यादत के समेत मेज पर लाने की कोशिश करें ताकि ये मसला जो खत्ते के अमन के लिए बहुत ही मुजरदान है और ग्लोबल पीस भी इससे मुतासर हो सकता है इस मसले को एड्रेस करें। तो इस जीवन में यहाँ पर पूरा डायस्पोरा इस वक्त मुतहरिक है और कोशिशों में मसरूफ है। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया आपका हमारे साथ आप बरतानिया से फोन पर शामिल हुए। अति आपसे पूछना चाहूंगी कि इस सूरत हाल के पैदा होने के बाद पाकिस्तान ने 6 अप्रैल को योम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाने की एक कॉल दी है, उसको आप किस तरह देखती हैं और इसका क्या मैसेज आएगा मकबूजा कश्मीर की आवाम की तरफ और पूरी दुनिया को? मकबूजा कश्मीर की आवाम जो है वो इस वक्त बहुत मुश्किल वक्त से गुजर रही है और बहुत ही सेंसिटिव जो है वो उनके लिए ये मरहला है और मेरे ख्याल में वो ये एक्सपेक्ट करते हैं कि हमारी तरफ से उनके साथ यकजहती का मैसेज जो है वो एक्सपेक्ट करते हैं और वो जाना भी चाहिए। तो मैं इसको अप्रिशिएट करूंगी इस काविश को कि जो उन्होंने 6 अप्रैल को योम यकजहती कश्मीर के नाम से इसको रखा है और लोगों को जो है इसमें भरपूर शिरकत करनी चाहिए, नौजवानों को, पॉलिटिकल सर्कल के जो लोग हैं, सिविल सोसाइटी के जो लोग हैं और हर तबका फिक्र से ताल्लुक रखने वाले लोगों को इसमें शिरकत करनी चाहिए ताकि एक बहुत स्ट्रांग मैसेज जाए कि जो आजाद कश्मीर के जो आवाम है, जो हुकूमत है और तमाम तबकात जो हैं वो मकबूजा कश्मीर के जो कश्मीरियों हैं इस दुख के हालात में उनके साथ खड़े हैं। बिल्कुल, मैं निसा साहिबा आपसे भी जानना चाहेंगे कि 6 अप्रैल को योम यकजहती कश्मीर के तौर पर मनाना क्या पैगाम कश्मीरी कौम को हम दे रहे हैं और हुकूमत आजाद कश्मीर जो कि एक बेस कैंप है उसके इस इकदाम को आप कैसा देखते हैं? देखिए, 6 अप्रैल को जो अभी इन्होंने ऐलान किया कि मुलगीर हड़ताल की जाएगी, बहुत अच्छी बात है। ये तो एक है कि हमारे जो कश्मीरी वहां पे इस वक्त अपनी आजादी की जंग लड़ रहे हैं और उसमें अभी तक उन्होंने लाखों की तादाद में अपने जानों के नजराने पेश किए, तो ये उनके लिए एक हौसला अफजा बात है, उनको एक ताकत मिलेगी, उनको हौसला मिलेगा। तो यकीनन आज जो कश्मीरी हैं उनके दिल दुखी हैं, ये जो वाकया शुपियां का हुआ, मैं आज इस वाकये पे उन माओं को, उन बहनों को सलाम पेश करती हूँ जो आपने देखा कि मीडिया पे एक तरफ हमारे जनाजे थे, दूसरी तरफ हमारी माएं बहनें अपने आज़ादी के हक में अपनी आवाज को बुलंद कर रही थी। यकीनन इंशाल्लाह ये जुल्म जितना भी हिंदुस्तान कर ले, जितने भी हरबे इस्तेमाल कर ले, जितनी भी ताकत इस्तेमाल कर ले, लेकिन वो इस आवाज को नहीं दबा सकता। बिल्कुल ऐसा ही है। मैं बहुत बेहद शुक्रिया अदा करना चाहूंगी मेहरुन्निसा साहब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाएं, बहुत शुक्रिया। अतियान वजून साहब, आप हमारे प्रोग्राम में तशरीफ लाएं, बेहद शुक्रिया। जी नाज़रीन, अक़वामे आलम की तरफ से जो चंद बयानात आ जाते हैं बहुत खुशाइंद है, लेकिन सवाल यह है और कश्मीर की माएं ये सवाल पूछती हैं कि हम अपने बच्चों के जनाजे कब तक उठाते रहेंगे और कब तक कश्मीर की जो सरजमीन है वो लाल होती रहेगी कश्मीरियों के खून से। इसी सवाल के साथ कि कश्मीरियों को आजादी कब नसीब होगी, वही आजादी जो पूरी दुनिया के लोग इंजॉय करते हैं। इसी सवाल के साथ कि मकबूजा कश्मीर की माओं को वो सुकून कब मिलेगा जो बाकी पूरी दुनिया की माओं को नसीब है। प्रोग्राम कश्मीर मैगजीन के साथ शाइस्ता सफी को इजाजत दीजिए। खुदाए सवाल। दिस टाइम चेक इज ब्रॉट टू यू बाय ज़ोंग, अ न्यू ऑफर, अ न्यू ड्रीम, ज़ोंग 4G।